तो अगर आपको भी समुद्र किनारे ये अजीब सा चीज पानी छोड़ते हुए दिखाई दे तो फटाक से जाकर उसे बाहर खींच लो, क्योंकि आपकी जिंदगी बदल सकती है। पर आखिर ऐसा क्यों, उसकी वजह जानने से पहले अगर आप एक लड़के हो तो इस वीडियो पर कमेंट करो, और अगर आप एक लड़की हो तो इस वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब भी जरूर से कर दो। और अगर दोनों ही नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा कि आप कुछ और ही हो। अबे साले। दरअसल जो आप रेत में डसी हुई अजीब सी चीज को देख रहे हो वो असल में एक खास तरह की समुद्री जीव होती है, जो कि बिल्कुल ही दिखाई देने में किसी शकरकंदी की तरह दिखाई देती है। पर ये जीव इंसानों के लिए बिल्कुल भी जानलेवा नहीं होती है, क्योंकि इन जीवों में ना ही दिमाग होता है और ना ही कोई मसल्स होती है, और इसलिए आप उन्हें जापान के मार्केट में काफी अच्छे कीमत में बेच सकते हो।